ये काशी का वो घाट जिस घाट में हमेशा चिताएं जलती रहती हैं। अकड़ अभिमान कभी किसी चीज का ना हो, क्योंकि एक दिन सबको इस प्रकार माटी में मिल जाना है, राख हो जाना है। जब तक हो भगवान का चिंतन करो, भगवान की भक्ति करो और अपने आप को भगवान के श्री चरणों में समर्पित कर दो, क्योंकि अकड़ किसकी चली है बताइए। ये जलती चिताएं हमारा भविष्य है, इसलिए भगवान का चिंतन करिए और अपने परिवार को खुश रखिए, प्रसन्न रखिए और पूरा परिवार के सभी लोग मिलकर भगवान का चिंतन करिए। हर हर महादेव।